स्टूडेंट्स वर्ष यूनिवर्सिटी में खुशामदीद आप देख रहे हैं यू खानपुर चैनल फाइनल टर्म के एग्ज़ाम चल रहे हैं आज दूसरा दिन था लेकिन सम हो बस सिचुएशन ऐसी हो जाती है कि आपका पेपर मिस हो जाता है और अभी दो दिनों में चंद एक पेपर मैंने देखे अपने सेंटर में तो कुछ स्टूडेंट्स के मिस हुए हैं उसकी वजूहत हो सकती हैं वो भी आप उसके साथ शेयर कर लेते हैं और आगे भी जो बाकी दिन है उसमें भी बहुत सारी चीज़ें कुछ ऐसी आ सकती हैं जिसकी वजह से पेपर आपका मिस हो सकता है अगर ऐसा कुछ हो जाए तो फिर आपने क्या करना है वो मैं आपको बता देता हूँ चलें वीडियो में आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ने से पहले मजीद चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिन्होंने नहीं किया हुआ नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें और कुछ वीडियो जो लास्ट टाइम मैंने आपके साथ शेयर की थी वो एक दिन हो गया यानी कल वीडियो मैं शेयर नहीं कर सकता परसों मैंने की थी उसके नीचे काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट्स भी किए हैं और तो कुछ मजीद भी चीज़ें पूछी हैं तो मैं आ, किसी भी वजह से उनका जो कमेंट्स है उनके ऊपर नहीं रिप्लाई करा पाया वो वजह ये थी कि हमारे अपने कैंपस में एग्जाम चल रहे होते हैं तो पहला दिन जो है वो काफ़ी सारा होता है तो, कामों वाला यानी बहुत सारी एक्टिविटीज होती हैं और अरेंजमेंट्स होते हैं तो इसलिए आ, जो कुछ कमेंट्स में नहीं जिनके कुछ पूछा हुआ था मैं नहीं रिप्लाई कर पाया तो इन बाकी जैसे ही टाइम मिलता है वो आपके साथ कर देता हूँ साथ में एक और भी चीज़ बता दूँ आपको कि जिन लोगों ने अभी तक डेट शीट नहीं बनाई तो चांस है कि यूनिवर्सिटी उनकी रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट कर ले तो करना आपने ये है कि इस वीडियो में जो आप देख रहे हैं इस वक्त अगर कोई डेट शीट नहीं बना पाया तो इसको आप देख लें और यूनिवर्सिटी में फौरी तौर पर क्यूरी सेंड करें क्योंकि कुछ लोगों को मैंने ये ऐसे बताया था कुछ ने वाट्सएप के ऊपर रब्ता किया तो उनकी जो आज की डेट में डेट शीट बन चुकी है क्योंकि अदरवाइज़ आप अगर नहीं कर पाएंगे तो फिर ये जो आपका सेमेस्टर है वो वेस्ट हो जाएगा और एक तो टाइम वेस्ट होता है और दूसरा फीस भी आपकी सारी की सारी वेस्ट होती है फिर दोबारा आपको पे करनी पड़ती है अब चलें अब आगे बढ़ते हैं आज के टॉपिक के ऊपर और इसमें दो चीज़ें दो रीज़न हो सकती हैं एक पर्सनल हो सकती है, है यूनिवर्सिटी की हो सकती है पर्सनल में क्या हो सकता है कि ऐसे होता है कि आप लेट पहुँचते हैं और आपको पता है कि पंद्रह मिनट का जो टाइम होता है यानी सात पैंतालीस के ऊपर पेपर स्टार्ट हो रहा है तो आठ बजे तक उसको लॉग इन किया जा सकता है लेकिन अगर उसके बाद भी आप नहीं कर पाते लेट हो जाते हैं तो पेपर मिस हो जाता है कुछ जॉब इंटरव्यूज़ आ सकते हैं पर्सनल काम आ सकते हैं कहीं आपको अचानक से जाना पड़ जाता है या इसके अलावा बहुत सारी कुछ चीज़ें हैं जिसकी वजह से आप उसको नहीं देना चाहते और से आ जाती हैं चीजें जिंदगी में तो यह आप खुद भी किसी पेपर की तैयारी नहीं तो चाह रहे हैं कि इसको मैं दोबारा से फिर तैयार करके दे दूँगी ये सारी पर्सनल रीजंस हैं इन सारी रीजन में भी आप पेपर दोबारा दे सकते हैं और कुछ जो अगली यूनिवर्सिटी की तरफ से कोई प्रॉब्लम हो सकती है मसला आप जाते हैं और एग्जाम सेंटर में कुछ इशू आ जाता है आपका सॉफ्टवेयर नहीं चल रहा होता यानी जो जो एंड प्रॉब्लम यूनिवर्सिटी की एंड पे हो आप तो गए हैं पेपर देने लेकिन नहीं हो पाया आप इसमें कोई कसूर नहीं है तो ये यूनिवर्सिटी के एंड के ऊपर है तो इन में भी आप पेपर दे सकते हैं अब आ जाए फीस के ऊपर फीस जो है वो एक पेपर की आपका अगर एक पेपर मिस होगा ठीक है मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एक पेपर की जो है वो दो हजार फीस है और अगर आप दो पेपर मिस करेंगे तो उसकी जो है वो चार हजार फीस हो जाएगी और अगर तीन करेंगे तो छ हजार रुपये फीस हो जाएगी ये याद रखें ठीक है और ये इस सूरत में है जब आप पर्सनल रीजन में आएंगे और पर्सनल रीजन की वजह से आप अपना पेपर को छोड़ दें क्योंकि आप गए हैं लेट हुए हैं या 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 जॉब इंटरव्यू ट्रैवल कुछ और और आपने आपने सोचा कि दोबारा से से खुद है नहीं। खुद यानी ने प्लान किया है तो दो दो हजार के ईवज़ आप एक एक पेपर दे सकते हैं और उसके बाद यूनिवर्सिटी की प्रॉब्लम आ जाती है वहां पे पूरा सेशन ही नहीं हो पाता या कुछ ऐसा इशू हो जाता है तो फिर वो जिम्मेदारी ये होती है कि जो भी आपका सेंटर है वो अपनी प्रॉब्लम यूनिवर्सिटी को बताए और उनको रीजन भी बताया कि वजह से इनका पेपर नहीं हुआ तो वो उसकी फीस नहीं लगेगी आपकी वो यूनिवर्सिटी खुद रिशेड्यूल करेगी और बगैर फीस के होंगे लेकिन जरूरी है कि अगर इस तरह का किसी के साथ कोई इशू हुआ है पर्सनली तो वो फिर कैंपस वालों को बताया कि भाई मेरा इसमें तो कोई फॉल्ट नहीं है तो आप मेरा पेपर रिशेडूल करवा के दें ठीक है जी अब आ जाए ये तो फीस के बारे में भी हो गया और ये होगा कब आपको पता है कि चौदह तक तकरीबन पेपर हैं सभी सेंटर्स में यह हो सकता है कि एक आधा दिन मज़ीद भी उसके बाद हो तो चौदह तक तो तक जो है वो पेपर चलेंगे इस दौरान कोई भी पेपर आप छोड़ते हैं तो वो कर सकते हैं तो कोशिश करें आखिरी तरीक का जो पेपर होता है ना जब बिल्कुल लास्ट है तो उसका पेपर आप कभी भी ना छोड़ें क्योंकि वो सिस्टम के अंदर अपडेट नहीं होता और फिर रिशेडूल करना भी बड़ा मुश्किल हो जाता है तो रिशेडल की जो डेट है वो आज 28 है तकरीबन मजीद दिन जो, जो है वो इकतीस तक इकतीस तक या दो तक इकतीस जनवरी या एक फेब तक सिस्टम के अंदर आ जाएगी वो मैं आपको सिस्टम ओपन करके दिखा देता हूं तब आप वहां पे अप्लाई कर पाएंगे और जैसे मैंने आपको बताया है कि आपका जो लास्ट डे होगा मिड टर्म फाइनल फाइनल टर्म एग्ज़ाम्स का उस डेट के ऊपर आपने एक पेपर नहीं छोड़ना क्योंकि वो चौबीस घंटे के अंदर अंदर अपडेट नहीं होता और अगले दिन ही फिर डेट जो है वो खत्म हो जाती है अप्लाई करने की तो आखिरी दिन वाला पेपर ना छोड़ें किसी भी सूरत उससे पहले जो भी आप छोड़ेंगे वो सिस्टम में अपडेट हो जाएंगे और फिर आप उसको दे पाएंगे मैं आपको दिखा देता हूँ लास्ट टाइम भी ऐसा हुआ है कुछ स्टूडेंट्स के लास्ट डेट में पेपर छोड़े हैं और वो यहाँ पे एप्लीकेशन जहाँ पे दी जाती है सबमिट की जाती है वहाँ पे वो अपडेट ही नहीं हुए हैं क्योंकि जैसे ही पेपर आप छोड़ते हैं तो अगले 24 घंटे के अंदर अंदर वो यहाँ पे सिस्टम के अंदर आ जाता है आपने जाना है स्टूडेंट सर्विस में और फिर उसके बाद अप्लाई फॉर रिशेडूलिंग पेपर ये यहाँ पे पाँचवा ऑप्शन है ठीक है आप कोई भी छोड़ेंगे पेपर वो यहाँ पे शुरू आ जाएगा और यहाँ पे शेड्यूल भी आ जाएगा कि और वहाँ यहाँ बता दिया जाएगा कि किस डेट को होने हैं और फिर आप यहाँ पे आके अपना उसको सिलेक्ट करके सिटी जिस जहाँ पे भी देना चाहते हैं, तो हैं।, हैं दोबारा चॉइस में, नहीं दे सकते मैंने में देना। आप करेंगे, फिर डेट शीट खुद बन जाएगी और जो भी एग्जाम सेंटर बनेगा उस सिटी में वहां पे आप पेपर दे पाएंगे तो इस हवाले से कोई क्वेश्चन हो तो फिर पूछ लीजिएगा इंशाल्लाह शाह रिप्लाई करेंगे और वीडियो यहाँ पे खत्म कर रहे हैं जाते जाते सब्सक्राइब कर लें वो लोग जिन्होंने नहीं किया हुआ ऐसे ही वीडियो देखते हैं तो नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगी अपना ख्याल रखिएगा एग्जाम में बहुत सारी मेहनत करें ताकि अच्छे नंबरों के साथ अच्छे सी जी पी के साथ आप पास हो अपना ख्याल रखें अल्लाह हाफिज़